हेलो दोस्तों, देख सकते हैं मेरा पिकअप है। इस पे मैं अपना सेटअप लाता हूँ। इधर आइए, चलिए दिखाता हूँ मेरा सेटअप। इधर देख सकते हैं मेरा सेटअप ऐसे लाता हूँ। 8 टॉप है दोस्तों, देख सकते हैं। और अभी आपको मैं सब दिखाता हूँ। इधर मेरा घर है, देख सकते हैं। लाइट वाला लगा था। चलिए दोस्तों, ऊपर चलते हैं, दिखाता हूँ आपको क्या क्या लगा हुआ है। चलिए ऊपर चल रहे हैं। यहाँ पर मेरा 2 जनरेटर है दोस्तों। एक 10 kV का है, एक 7 kV का जनरेटर है। एक ही जनरेटर से ही चलाता हूँ पूरा सेटअप। इधर देख सकते हैं। चलिए दिखाता हूँ आगे हो अपना मशीन दिखाता हूँ। इधर मेरा 1000 वाट का मशीन था और ये 5000 वाट MT नेक्स आइडियस 1201 और उधर 1000 वाट सिंगल। इधर डबल पार्ट का 1000 वाट है। चलिए दोस्तों, साउंड चेक करा के दिखाता हूँ आप लोग को कैसा है इसका टेस्टिंग। चलिए आवाज दूर दूर तक जाने है। दोस्तों, कमेंट में बताइए आप लोग को टेस्टिंग कैसा लगा। कमेंट में बताइए। अगली वीडियो में